गाइस एक खूबसूरत चीज़ दिखाएं। ये नहीं है ना, इधर है जी, अभी दिखा रहा हूँ। ये देखो यहाँ पे है जी, ये डांस कर रहा है। उसकी मोरनियाँ सारी वहीं पे हैं, ये अकेला डांस कर रहा है। ये देखो जी, काफ़ी अच्छा। इसके और पास जाऊंगा भाग जाएगा, लेकिन आज हम आपको दिखाएंगे इसको पास से। डर गया। और ये देखो यहाँ पे भी 3-4 बैठी हैं। ऐसे नज़ारे हमारे गांव में बहुत देखने को मिलते हैं।